अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल प्लम्बरिंग वर्क। तो लो दोस्तों, आज आपकी खिदमत में एक न्यू शॉर्ट व्लॉग के साथ हाजिर हुआ हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि घर में कोई भी पाइप लीक हो जाए, किसी आग की वजह से या किसी भी चीज़ की वजह से कोई चीज़ ऊपर गिर जाए, पाइप के ऊपर, पीपीआर के पाइप के ऊपर, अगर वो टूट जाता है उसको रिपेयर कैसे कर सकते हैं, वो मुकम्मल डिटेल आपको बताएंगे। तो ये देखें दोस्त, आज हम एक जगह पे आए हैं, उधर साथ में आग लगाई हुई थी इन्होंने, तो वो पाइप जल गया थोड़ा सा। उधर आपको बताएंगे कि एक पीपीआर का हीटर का जोड़ जो है वो कैसे लगाते हैं। चलो व्यूअर्स आए, आपको रिव्यू कराते हैं। ये देखिएगा, ये पाइप आ रहा है पीपीआर का पीछे से। ये इन्होंने साथ में इधर वो आग लगाई थी, तो ये जो सा है ना पाइप, वो लीकेज हो गया। ये हमने ये कट की है पाइप, ये हीटर के साथ कट की है। ये देखें, ये बिल्कुल जो सा है ना ये ख़राब हो गया, ये होल हो गया इसमें। बिल्कुल होल तो ऐसे हुआ जैसे इन्होंने खुद ड्रिल से किया हो, ठीक है, मगर कह रहे हैं कि आग लगी है। लग भी रहा है ऐसे ही जैसे आग लगी है। तो चलो दोस्तों, आपको बताते हैं, अगर घर में कोई भी हो जाए पाइप लीक, तो उसको जोड़ जो है ना वो कैसे लगाते हैं। पहले अच्छे से इसको पानी पीछे से बंद करके वाल, तो ये पानी जो है ना अच्छे से खुश्क कर लें इसको। इसके नीचे को पीछे से सपोर्ट रख लें। ये चेक करिए, इसको भी उठा के अच्छे से पानी जो है ना वो साफ़ कर लें। पानी साफ़ करके तो गाइस, सबसे पहले आपके पास ये हीटर होना चाहिए। एक अदद आपके पास ये कटर होना चाहिए, हैंड कटर, ठीक है। तो इसी से उतना जोर रख के पहले कट कर लें। तो फिर अगर ज़्यादा स्पेस में अगर कटिंग होना हो, पीछे स्पेस ना हो पाइप की, फिर तो चाहिए हमें इसकी 2 सॉकेटें चाहिए। अगर आपको पता है कि थोड़ा सा कट करना है, थोड़ा सा होल हुआ है जन थोड़ा सा फट गया पाइप बस, तो फिर तो एक सॉकेट से काम जो है ना वो चल जाएगा इंशाल्लाह हमारा, ठीक है। तो ये काविया अपना लगाया हुआ है हीटर। तो ये हीट तकरीबन इसकी हम मिनिमम इसकी 250 हीट रखी हुई है इसकी हमने। तो ज़्यादा हीट ना ले, क्योंकि ज़्यादा हीट हो ना पाइप की, ये हीट ज़्यादा देंगे पाइप को, तो वो जोन से अंदर से बंद हो जाता पाइप, ठीक है। अपने पाइप की क्वालिटी देख लेनी है कितनी है, कैसी है, उस हिसाब से आपने जो है ना इसकी जो है ना हीट रखनी है। ये इन्होंने, ये आपको नज़र आ रहा होगा। अगर ज़्यादा हार्ड पाइप है तो इसको जो है ना इसको आपने 300 पे कर देना है। अगर थोड़ा सा नॉर्मल पाइप है आपको 250 में इसका सेंटर कर देना है, ठीक है। और उससे भी कम है तो फिर आपको 200 पे कर लेना है। तो उससे भी कम है तो आपको फिर जो है ना ये आपने खुद एडजस्ट करना है। जब भी आपने देखना ना पाइप कौन सी क्वालिटी का है, कैसी क्वालिटी का, अच्छा है, नॉर्मल पाइप है, तो उस हिसाब से आपने जो है इसकी हीट को जो है ना मैनेज करना है आपने खुद ही, ठीक है। तो लो दोस्तों, ये हमारा हीटर जो है ना वो गर्म हो चुका है। अब हम जो है ना इसको सॉकेट लगाएंगे, इनका पानी जो है ना वो चालू करेंगे, ठीक है। तो लो दोस्तों, हम ये जोड़ लगाने लगे हैं। इधर जोड़ लगा के तो फिर आपको जो है ना बताते हैं। ये हमने रखी हुई है इसकी 250 पे हीट रखी हुई है इसकी, मैनेज किया हुआ है इसके हीटर को, ठीक है। ये देखें, ऐसे जोड़ लगा देना है आपने। बहुत इजी है, इतना मुश्किल नहीं है ये। ज़्यादा हीट नहीं देनी पाइप को, बस नॉर्मल सी।
तो ये अभी तो जोड़ लगाएंगे। चलो दोस्तों, ये हमने जोड़ लगा दिए।